बैक ट्रैकिंग डेंजरस? नो, नॉट ऑलवेज, लेकिन ये सेफ भी नहीं है। इसे कैविटेशन कहते हैं। जॉइंट्स में से जो गैस रिलीज होती है वो क्रैक साउंड प्रोड्यूस करती है। इसको बार बार खुद से करने से या किसी से करवाने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता। ओवर द टाइम जॉइंट लूज होते हैं, मसल वीकनेस होती है जो कि पेन कॉज करते हैं। अगर आपको लो बैक पेन है तो ये आदत डैमेजिंग भी हो सकती है। सो ट्रीट द कॉज, नॉट द क्रैक। फॉर परमानेंट ट्रीटमेंट विजिट KK।